मिस्टर दामन जी प्लीज पिकअप द कॉल। दामन जी आप कहां पर हैं? आपका आने वाला फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जहां कहीं भी हों जल्द से जल्द फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। मिस्टर दामन जी प्लीज पिकअप द कॉल।